बस ठीक है। हाँ ठीक। छुड़ा दे हमने भाभी ओनु पांच दाना किस दा पिया है किसे पे दाना दाना पकवाना तो ने बजनी त न बचो मैं कपो जाइए इसके आ हो जुटा है ना नहीं हो सब पूरे बंद हो गया रात पार धप वो तो ओ मैं व्यक्ति तो इन्हें से यार इन्हें क्या दाम हो ना जी पर मैं देखा हो भी वो साफ गए होंडा बन कच्ची पक्की काप क्यों मरले मरे साफ चढ़ गया हाँ बांध लगी कि वाद ना जाना कब हो कपां करने के लिए कभी तो कनाल बनाएंगे नहीं तो बिना ना हो यार उन्हें शोभा इतना इतना हो गई वार पार इन धूप